वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आशा करता हूं आप सब लोग बड़े होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हमारे ये नई लोकेशन में सामने देख सकते हो, इस लोकेशन में हुई थी मास्को फिल्म की शूटिंग और सामने हेलीपैड बन रहा है जिसमें अपने पीएम सीएम सब लोग आएंगे। सामने स्टेडियम है, यहाँ हमारे गौतम है, यहाँ हमारे ड्राइवर रोशनदा हो गए। सामने देखो स्टेडियम, मस्त पायलट अपने अपनी गाड़ी के पायलट ही है रोशनदा। ठीक है, तुम कहाँ से आ रहे हो, कहाँ जा रहे हो? सो गाइस नहीं बोल सकते कौन गया, सॉरी सॉरी फॉर दैट। रोशनदा कहाँ से आ रहे हो? एमबीपी। ओके ठीक है, आप कहाँ से आ रहे हो? कुछ कह रहे थे? चंपारण से क्या करने आए इधर? कैंप लगाने। कैंप कहाँ लग रहा है? सुई में क्या करने? जनरल का। अच्छा ठीक है।